प्रियंका और दिशा बेस्ट फ्रेंड्स है क्या रे? साथ में आते हैं, साथ में जाते हैं, कैसे? बापरे, क्लास में भी नहीं आए थे ना वो उस दिन। ये आर्या, ये क्या कर रहे हो? ये क्या कर रहे हो? ये मैं ड्रग वर्क नहीं कर रहा हूँ, मेरा थोड़ा एक्ट है, इस वजह से मैं ये कर रहा हूँ। मतलब तुम ड्रग्स लेके आए हो, बोल रहे हो एक्टिव में? अरे अनपढ़ औरत, ड्रग वर्क नहीं लेके आया हूँ। फ्लाइट में अपन लाई नहीं सकते। हम आपको तमीज से पूछ रहे हैं, आप तमीज से। हाँ तो मैं अच्छी से बात कर रहा हूँ, वो कैसी बात कर रहा हूँ? उसको बोल रहा हूँ, वो है अनपढ़ औरत, इस वजह से बोल रहा हूँ। अरे ये ला सकते हैं क्या? फ्लाइट में ला सकते हैं? फ्लाइट में लाया तो मैं ये कर सकता हूँ कहीं इधर? अरे तो इतना अक्कल रहना चाहिए। अरे अक्कल रहना चाहिए ना। अपने घर में आवाज धीरे करके बात करना, आवाज धीरे करके बात करने का। क्या किसको बोला तूने? क्या अनपढ़ किसको बोला? तेरे को तू दिख रही है और है भी, तो इस वजह से बोला। ड्रग्स लेके आता है, ऊपर से अनपढ़ बोलता है।